وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين إنه خير الناصر والمعين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. جس سے پہلے کی گفتگو میں ہم نے نماز شب کے کچھ آثار و فوائد بیان کرنے کی کوشش کی تھی, اسی بحث کو آگے بڑھاتے ہوئے آج اور کل بھی انشاءاللہ کچھ نماز شب پڑھنے اور ادا کرنے کے آثار و برکات کی طرف اشارہ کریں گے. یقیناً اگر ہم کامیاب اسلامی رہنماؤں کی طرف نگاہ دوڑائیں گے, اسلامی رہنماؤں سے مراد ضروری نہیں کہ وہ انبیاء اور اولیاء ہی ہوں, بلکہ علماء اور فاضل کی شکل میں جنہوں نے کامیاب زندگی گزاری ہے اور ایک مقام انہوں نے حاصل کیا ہے, ایسے لوگوں کی زندگی کو ہم دیکھتے ہیں تو انہوں نے اپنی زندگی میں دونوں جہت, دونوں بعد, دونوں رخ کی طرف توجہ دی ہے. مادیت کی طرف بھی انہوں نے توجہ دی ہے اور معنویت کی طرف بھی انہوں نے توجہ دی ہے. جتنا انہوں نے اپنے جسم کی صحت و سلامتی کا خیال کیا ہے اتنا کم از کم یا اس سے زیادہ انہوں نے اپنی معنویت اور روحانیت کو مضبوط کرنے کا بھی خیال کیا ہے. صرف مادی غذاؤں کی طرف توجہ نہیں کی ہے کہ ہم یہ کھائیں گے تو صحیح و سالم رہیں گے, یہ شربت پئیں گے تو ہمارا جسم قوی ہوگا, اس کی طرف ہی ان کی توجہ نہیں رہی, بلکہ زیادہ سے زیادہ ان کا یہ تھا کہ اگر ہم یہ عمل کریں گے تو یہ مقام پر پہنچیں گے, یہ نماز ادا کریں گے تو اس بلندی پر پہنچیں گے, اس بات کی طرف ان کی زیادہ توجہ تھی. کیوں انسان کو مادیت کے ساتھ ساتھ معنویت کی بھی ضرورت ہے اور اس کی طرف بھی توجہ کرنی ہے؟ ظاہر سی بات ہے کہ جس طریقے سے انسان کا جسم غذا کا محتاج ہے, لباس کا محتاج ہے, ایک مقام کا محتاج ہے, ویسے ہی انسان کی روح بھی غذا, لباس اور مکان کی محتاج ہے. انسان یوں تو اپنے جسم کے لیے غذاؤں کا بہت زیادہ اہتمام کرتا ہے, ذرہ برابر بھی فاسد غذا یعنی ایکسپائر غذا اسے معلوم ہو, یقین بھی نہ ہو, صرف شک بھی ہو تو ایسی غذاؤں سے پرہیز کر لیتا ہے, لیکن معنویت میں اتنی توجہ انسان نہیں دیتا. ایک حدیث ہے مولا متقیان کتاب غرر الحکم میں فرماتے ہیں, فقد البصر احبل من فقدان البصیرہ. بصر یعنی انسان کی ظاہری آنکھ, بصیرت انسان کے دل کی آنکھ. تو امام فرماتے ہیں کہ انسان کی ظاہری آنکھ کا کھو جانا یا اس کا نقصان ہو جانا بہتر ہے اس سے کہ انسان کے دل کی آنکھ خراب ہو جائے, وہ کھو جائے نا. تو انسان ایک چھوٹا سا تنکا بھی آنکھ میں پڑتا ہے تو اسے برداشت نہیں کرتا, فوراً اسے برطرف کرنے کی کوشش کرتا ہے, لیکن دل کی آنکھ ایک دم مردہ ہو جائے, کچھ دکھائی بھی نہ دے, تب بھی اس کی طرف توجہ نہیں کرتا ہے نا. تو یہ انسان کی بدبختی ہے. بہرحال تاکید یہی ہے کہ دونوں جہتوں کی طرف انسان توجہ کرے, زیادہ سے زیادہ معنویت کی طرف بھی وہ توجہ دے, معنویت کو بڑھانے کی بھی کوشش کرے. بہرحال نماز شب خدا سے نزدیکی, انبیاء علیہ السلام کے دل میں اس نمازی کی محبت کے علاوہ نماز شب کے اور سارے فوائد ہیں.
खुसूसी तौर पर अगर इंसान नमाज शब हंगामे सहर अदा करता है, जो कि अजान सुबह से पहले का हंगाम होता है। रिवायात में हंगामे सहर को, जो सहर का वक्त होता है, उसे जन्नत के औकात में से शुमार किया गया है। रिवायात में अगर हम देखेंगे तो सहर का वक्त ही वो वक्त है जो ना रात के हिस्से में शामिल है ना दिन के हिस्से में शामिल है, ना उसे हम दिन कह सकते हैं और ना ही रात कह सकते हैं, बल्कि वो जन्नत के औकात में से, जन्नत के वक्तों में से एक वक्त है। लिहाजा खुद सहर खीजी के अपने फवायद बे इंतहा हैं कि अगर इंसान सहर खीजी में भले वो नमाज शब ना पढ़े, इबादत ना करे, लेकिन सिर्फ सहर खीजी कर ले, सहर के हंगाम उठ जाए, बेदार रहे, तो इसके भी खुद बहुत सारे फवायद हैं। हमारा मकसद सहर खीजी के फवायद बयान करना नहीं है, लेकिन एक जुमला जो सहर खीजी की अहमियत को बयान करता है वो मौलाए कायनात का जुमला है कि सर पे ज़रूरत लगने के बाद जब आखिरी वक्त थे मौलाए कायनात की हयात बाबरकत के, तो उस वक्त मेरे मौला ने हंगामे सहर को मुखातब करके कहा था, ए हंगामे सहर, तू गवाह रहना कि कभी अली की ज़िंदगी में ऐसा मौका नहीं आया कि सहर का वक्त आया हो और अली बिस्तर पर रहा हो। अल्लाह है ना, पूरी ज़िंदगी में ये वक्त अली के नहीं आया। तो क्या कहने का मतलब यह है कि वो वक्त है कि जिसमें इंसान को बेदार रहना चाहिए और खुदा की याद उसके दिल में ऐसे मौके पर होना चाहिए। बहरहाल नमाज शब के लिए भी जो बेहतरीन वक्त का इंतखाब किया गया है वो यही सहर का हंगामा है। हंगामे सहर ही को बेहतरीन वक्त करार दिया गया है। अच्छा, नमाज शब के हवाले से देखें, फजीलत के हवाले से हमारे और आपके इमाम में जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि कुरान में हर नेकी का सवाब मुअय्यन किया गया है कि तुम ये नेकी करोगे तो तुम्हें इतना सवाब मिलेगा। इमाम फरमाते हैं कि कुरान मजीद में नमाज शब के सवाब को मुअय्यन नहीं किया गया है। खुदावंद आलम ने फरिश्तों से ये नहीं कहा कि तुम नमाज शब की एक रकात के बदले में 10 रकात का सवाब लिखो, 100 रकात का सवाब लिखो। इमाम फरमाते हैं कि खुदावंद आलम ने नमाज शब के सवाब को अपने ऊपर लिया है, उसका अजर व सवाब खुद खुदावंद आलम अपने पास महफूज रखता है। तो हर नेकी का सवाब कुरान मजीद में मौजूद है, लेकिन नमाज शब का सवाब कुरान मजीद में मौजूद है लेकिन उसका उसकी हद मुअय्यन नहीं है, मुशख्खस नहीं है कि कितना सवाब मिलेगा। और नमाज शब का एक फ़ायदा ये भी है कि नमाज शब के ज़रिए से इंसान के रिस्क और रोज़ी में बरकत आती है। इंसान कभी तावीज़ की तलाश में जा रहा है कि हमारे रिस्क का सामान हो जाए, रिस्क में बरकत आ जाए, है कि नहीं। हत्ता अपने चलो भाई कम से कम कुरान हदीस की रोशनी में कोई तावीज़ ले तो तब भी उसकी एक उकत है, एक वैल्यू है, लेकिन बाज़ वक्त हद पार कर जाता है। एक नाम मुस्लिम, एक गैर मुस्लिम जिसकी नजासत का अंदाज़ा जो है नहीं किया जा सकता, ऐसों की तावीज़ पर भी वो भरोसा करता है। और कभी लाइन में खड़ा है कि हम उससे तावीज़ लेंगे तो हमारा वो काम हो जाएगा, हमारे रिस्क में इजाफा हो जाएगा, हमें जॉब मिल जाएगी, यहाँ तक यानी इसकी बदअकीदती की इंतहा इंसान बयान नहीं कर सकता। लेकिन इमाम फरमाते हैं, ये भी छठे इमाम से है, कि वाकई अगर तुम रिस्क और रोज़ी में बरकत चाहते हो तो नमाज शब पढ़ा करो। इमाम ने चैलेंज के साथ कहा है छठे इमाम ने कि वो आदमी झूठा है जो नमाज शब पढ़ने के बाद भी ये शिकायत करे कि मैं फ़क्र व तंदरुस्ती का शिकार हूँ, है ना, कदबा अन्नहु, है ना। यहाँ तक के इमाम ने चैलेंज करते हुए फरमाया कि
जो इंसान नमाज शब पढ़े तो उसके रिस्क और रोजी की जमानत खुदा के ऊपर है। नमाज शब पढ़ने के बावजूद कोई फख्र और तंगदस्ती का शिकार करता है तो या ये मानना पड़ेगा कि उसने नमाज शब अदा नहीं की है, या फिर ये मानना पड़ेगा कि खुदा नऊज़ु बिल्लाह ज़ामिन नहीं है। ये तो हो नहीं सकता कि खुदा ज़ामिन नहीं है, वो तो एक आम मखलूक, एक आम इंसान को भी रिस्क देता है, तो फिर कैसे एक नमाज शब अदा करने वाले को नहीं देगा। तो नमाज शब वाकई मानों में इंसान के रिस्क और रोज़ी, अब ज़रूरी नहीं कि इंसान के रिस्क और रोज़ी में बरकत का मतलब ये कि एक दिन नमाज शब पढ़ लिया तो दूसरे दिन एक बिल्डिंग खड़ी हो जाएगी और तीसरे दिन जो है उसके पूरे एक साल के खाने पीने का इंतज़ाम हो जाएगा, इसका मतलब ये भी नहीं है। और रिस्क से मुराद सिर्फ ज़ाहरी रिस्क भी नहीं है, जो हम आम तौर से तस्वुर करते हैं कि तेल चावल आटा ही रिस्क है ना, ये नहीं है। बल्कि रिस्क से मुराद उलमा ने इसकी तशरीह की है कि रिस्क से मुराद मानवियात हैं। उसकी एक छोटी सी मिसाल यही है कि अगर आप सुबह सब सो रहे हों, ऐसे मौके पर आप उठ के नमाज में और वो भी नमाज जमात में आ जाते हैं तो ये खुद भी खुदा की तरफ से एक मानवी रिस्क है जो उस बंदे को अता हो रहा है। तो नमाज शब इंसान के रिस्क में उसात का सबब है। इंशाअल्लाह खुदावंद आलम हम सब को मुस्तहबात में खुसूसी तौर पर नमाज शब अदा करने की तौफीक अता फरमाए। वआखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين اللهم صل